We are doing chapter working of institutions, and in this you have read about three organs of the government: legislature, executive and judiciary. In legislature you have read about parliament, two houses, which house is powerful and why, you have read. And in executive that execute the laws made by legislature, and in this you have read about Council of Ministers, and then powers of Prime Minister, or the Prime Minister of the country is elected, and his powers, and two types of executive also, permanent executive and political executive. You have read all. Now, President is also the part of executive. So today we are going to read about the powers of President. How president of the country is elected and what type of powers president enjoy, uske paas kaun si powers hoti hain. So first of all, to how the president of the country is elected, aap is baat ko jante ho ki prime minister, jaise humne apne padha, prime minister is the head, real head of the government. Idhar aap kahoge president, first of all introduction aap yehi bata sakte ho कि प्रेसिडेंट जो है ना, ही इज द हेड ऑफ द कंट्री, इज द हेड ऑफ द स्टेट, एंड ही इज द नॉमिनल हेड, ही इज द नॉमिनल हेड ऑफ द कंट्री, नॉमिनल हेड होता है. पावर्स होके भी ना होए बराबर है इसके पास, प्रेसिडेंट के पास. लिसन अगेन, प्रेसिडेंट इज द हेड ऑफ द स्टेट और कंट्री, इज द नॉमिनल हेड ऑफ द कंट्री, एंड ही इज नॉट इलेक्टेड डायरेक्टली बाय द पीपल. जैसे प्राइम मिनिस्टर को हम डायरेक्टली इलेक्ट नहीं करते, प्रेजिडेंट के लिए भी आप यही बताओगे, प्रेजिडेंट ऑफ अवर कंट्री इज नॉट इलेक्टेड डायरेक्टली बाय द पीपल, ही इज इलेक्टेड इन एन इनडायरेक्ट वे. ही इज इलेक्टेड बाय द मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट, एमपीज एंड एमएलएज, एमपीज एंड एमएलएज. अब इस बात को आपने याद रखना है, ही इज इलेक्टेड बाय द प्रेजिडेंट ऑफ अवर कंट्री इज नॉट इलेक्टेड डायरेक्टली बाय द पीपल, ही इज इलेक्टेड बाय द मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट सच एज एमपीज, एंड मेंबर्स ऑफ स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली सच एज एमएलएज. ही इज इलेक्टेड बाय एमपीज एंड एमएलएज, एमपीज मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट एंड एमएलएज मेंबर्स ऑफ legislative, state legislative assemblies. So in this way, and aap pehle to bataoge, president is the head of the country or state, he is the nominal head of the country, fir aap bataoge he is not elected directly by the people. Koi aapne kabhi suni hai president ke liye direct election hoti ho? No, na to wo prime minister ke liye hoti hai na hi president, he is not elected directly by the people. फिर आप बताओगे कि ही इज इलेक्टेड बाय, अब कौन इलेक्ट करता है, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट एमपीज, ही इज इलेक्टेड बाय मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट एमपीज एंड मेंबर्स ऑफ स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज, आपने कहा ना एमएलएज, ही इज इलेक्टेड बाय एमपीज एंड एमएलएज. तो ये लोग प्रेसिडेंट को इलेक्ट करते हैं. फिर आपने बताना है कैंडिडेट स्टैंडिंग फॉर द पोस्ट ऑफ प्रेसिडेंट, कैंडिडेट जो भी कैंडिडेट प्रेसिडेंट के इलेक्शंस के लिए कॉन्टेस्ट कर रहा हैज टू गेट मेजोरिटी ऑफ वोट्स टू विन द इलेक्शन. ये तो आपको पता ही है, मेजोरिटी वोट्स चाहिए टू विन द इलेक्शन. अब जिसको मेजोरिटी वोट मिल जाते हैं, पर्सन इज डिक्लेयर्ड एज द प्रेसिडेंट ऑफ द कंट्री. लिसन अगेन, ही इज इलेक्टेड बाय एमपीज एंड एमएलएज, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट एमपीज एंड एमएलएज मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली. A candidate standing for the post of president has to get, ab use kya chahiye, majority of votes. Candidate standing for the post of president has to get majority of votes to win the election, and person who gets majority of vote that is declared winner and become the prime president of the country, wo kya ban jate hain, fir president of the country ban jata hai fir. So this is the process how the president of the country is elected. आप ये भी कह सकते हो by single transferable vote. President of the country is elected by single transferable vote. Now listen again. President is the head of the country or head of the state. He is the nominal head of the country. He is not elected directly by the people. He is elected by member of the legislative.
First of all, the members of parliament, MPs and members of state legislative assembly, such as MLAs. फिर आप कहोगे person who is standing to contest the election of president has to get maximum number of votes, majority of votes, and person that get majority of votes, maximum number of votes is declared president of the country. अब आप कहोगे powers of president. या फंक्शंस ऑफ प्रेसिडेंट, पावर्स और फंक्शंस ऑफ प्रेसिडेंट. तो इसमें आप फर्स्ट पॉइंट बताओगे. फर्स्ट इज ही अपॉइंट्स द प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री. ही अपॉइंट्स द प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री. नेक्स्ट, इसी में ही आप आगे बताते जाओगे, ही आल्सो अपॉइंट्स, जिन जिनको वो अपॉइंट करते, पहले तो प्रेसिडेंट किस किस की अपॉइंटमेंट करते हैं. ही अपॉइंट्स द प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री, वो आपको पता ही है प्राइम मिनिस्टर कौन बनते हैं, लीडर ऑफ मेजोरिटी पार्टी इन द लोकसभा. एंड देन इन प्रीवियस चैप्टर यू हैव रेड अबाउट इलेक्शन कमीशन, तो आप ये भी बता सकते हो ही आल्सो अपॉइंटेड द मेंबर्स ऑफ इलेक्शन कमीशन. मेंबर्स ऑफ इलेक्शन कमीशन, प्रेजेंट आल्सो अपॉइंट्स द मेंबर्स ऑफ इलेक्शन कमीशन, कॉमा, अब साथ साथ में बताते जाओ, गवर्नर्स ऑफ द स्टेट्स, गवर्नर्स ऑफ द स्टेट्स, कॉमा, चीफ जस्टिस एंड अदर जजेस ऑफ द कोर्ट, चीफ जस्टिस एंड अदर जजेस ऑफ द कोर्ट. Listen again, President appoint the Prime Minister of the country. फिर आप कहोगे President also appoint the members of Election Commission, comma, governors of state. Then आप कह सकते हो ambassadors to other countries, ambassadors to other countries, governors of the state, ambassadors to other countries, chief justice and other judges of the court, chief justice and other judges of the court, ambassadors to other countries, chief justice and other judges of the court. Next, two members in Lok Sabha are also appointed by the president from Anglo-Indian community. Two members in Lok Sabha are also appointed by the president from Anglo-Indian community. Two members are also nominated by the president from Anglo-Indian community. Lok Sabha ke two members of Lok Sabha are also nominated by the president from Anglo-Indian community. 12 members of Rajya Sabha are also nominated by president from different fields. Two members of Lok Sabha are nominated by president from Anglo-Indian community. 12 members of Rajya Sabha are also nominated by president from various fields, from different fields. Abhi humne sara nomination and appointment ko leke itna sa likha hai. Listen again, president appoint the prime minister of the country. Ye aapko pata hai, leader of majority party jo hota hai usko kya appoint kiya jata hai, prime minister, but this work is done by the president of the country. Fir aap kahoge chief justice, other judges, ambassadors to other countries, governors of the state, members of election commission, ambassadors to other countries are also appointed by president. ये सब लोग president ही appoint करते हैं, ठीक है? फिर आप कहोगे two members in Lok Sabha are also nominated by president and 12 members in Rajya Sabha are also nominated by president from different fields. Next. नेक्स्ट आप ये बता सकते हो, प्राइम मिनिस्टर इंजॉयज ऑल द पावर्स अंडर द नेम ऑफ प्रेसिडेंट. प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री इंजॉयज ऑल द पावर्स अंडर द नेम ऑफ प्रेसिडेंट. ऑल द मेजर ट्रीटीज, एग्रीमेंट्स आर साइंड बाय प्रेसिडेंट, आर साइंड बाय प्राइम मिनिस्टर अंडर द नेम ऑफ प्रेसिडेंट, अंडर द नेम ऑफ प्रेसिडेंट. Next, bill becomes law only after the signature of president.
बिल बिकम्स लॉ ओनली आफ्टर द सिग्नेचर ऑफ प्रेसिडेंट. मनी बिल कैन ओनली बी इंट्रोड्यूस्ड विद द प्रायर इंफॉर्मेशन ऑफ द प्रेसिडेंट. बिल बिकम्स लॉ आफ्टर द सिग्नेचर ऑफ प्रेसिडेंट. आफ्टर द अप्रूवल ऑफ द प्रेसिडेंट बिल बिकम्स लॉ. आफ्टर द अप्रूवल ऑफ द प्रेसिडेंट मनी बिल कैन बी इंट्रोड्यूस्ड विद द प्रायर इंफॉर्मेशन ऑफ द प्रेसिडेंट. नेक्स्ट प्रेजेंट कैन चेंज द डिसीजन ऑफ प्रेजेंट कैन चेंज द डिसीजन ऑफ जुडिशरी बट रेयर केसेस आर गो टू प्रेसिडेंट. रेयर केसेस जाते हैं प्रेसिडेंट के, फाइनल अथॉरिटी प्रेसिडेंट के पास होती है, बट रेयर केसेस गो टू प्रेसिडेंट. रेयर हर केस नहीं प्रेसिडेंट के पास चला जाता. रेयर केसेस कैन, मैं आपको बाद में एक स्टोरी बताऊंगी कैसे रेयर केसेस प्रेसिडेंट के पास जाते हैं, तो कैसे प्रेसिडेंट का डिसीजन कई बार फाइनल होता है. प्रेसिडेंट कैन चेंज द, ये उसकी आप कह सकते हो कि जुडिशियल पावर है. प्रेसिडेंट कैन चेंज द डिसीजन ऑफ द जजेस. रेयर केसेस, ओनली रेयर केसेस कैन गो टू प्रेसिडेंट. रेयर केसेस कैन गो टू प्रेसिडेंट. ही इज द सुप्रीम कमांडर ऑफ डिफेंस फोर्सेस ऑफ इंडिया. ही इज द सुप्रीम कमांडर ऑफ डिफेंस फोर्सेस ऑफ इंडिया. ही इज द सुप्रीम कमांडर ऑफ डिफेंस फोर्सेस ऑफ इंडिया. नेक्स्ट एमरजेंसी पावर्स. अब आप हेडिंग बनाओगे एमरजेंसी पावर्स. एमरजेंसी पावर्स, लिसन अगेन, आई एम गोइंग टू रिपीट ऑल द पावर्स ऑफ प्रेसिडेंट अगेन. पेपर में ये क्वेश्चन दो तरह से आता है. अगर तो सिंपल पावर्स आई हैं तो डिपेंड अपॉन योर विश, आपको जो जैसे लिखना आप लिख सकते हो. अगर कई बार पेपर में क्या होता है कि राइट द एमरजेंसी पावर्स ऑफ द प्रेसिडेंट, तो आपने फिर सिर्फ एमरजेंसी पावर्स को ही कवर करना है. नो इज इट क्लियर? फिर आपको ये वाली पावर्स जो मैंने अभी बोली है नहीं लिखनी. देन यू विल राइट ओनली एमरजेंसी पावर्स. तो आपको अपने आप पता चलेगा आपने कैसे करना है. एमरजेंसी पावर्स पूछिए तो यू विल राइट ओनली एमरजेंसी पावर्स. अगर आपको इकट्ठा क्वेश्चन आया राइट द पावर्स ऑफ प्रेसिडेंट, पांच नंबर का है, तो यू कैन राइट बाय कंपाइलिंग बोथ. आप पहले ये वाली पावर्स लिख सकते हो, फिर आप एमरजेंसी पावर्स भी इसमें मेंशन कर सकते हो, क्योंकि आपको तो उन्होंने कहा ही नहीं कि आप कौन सी पावर्स लिखो, तो आपने दोनों लिख देनी है. तो प्रेसिडेंट जो होता है ना, ही इज द सुप्रीम कमांडर ऑफ आर्म्ड फोर्सेस, डिफेंस फोर्सेस, जो भी. तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री इज अपॉइंटेड बाय प्रेसिडेंट. फिर आपने बताना है प्रेसिडेंट, बाकी आप बता सकते हो चीफ जस्टिस, अदर जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट. फिर आप बता सकते हो गवर्नर्स ऑफ द स्टेट, अम्बेसडर्स टू फॉरेन कंट्रीज, मेंबर्स ऑफ इलेक्शन कमीशन. ठीक है, दे ऑल आर अपॉइंटेड बाय प्रेसिडेंट. ठीक, फिर आप बता सकते हो टू मेंबर्स ऑफ लोकसभा, टू मेंबर्स इन लोकसभा आर नॉमिनेटेड बाय प्रेसिडेंट फ्रॉम एंग्लो इंडियन कम्युनिटी. 12 members of Rajya Sabha are also nominated by President from different fields. Next, bill becomes law only after the approval, only after the signature, assent of President. Bill becomes law only after the approval or signature of the President. Money bill can only be introduced with the prior information of the president. Next, sometimes president can change the decision of the judges, but only rare cases can go to president. Only rare cases can go to president. Next, emergency powers. आप ये भी एक पावर में कह सकते हो कि इफ
देयर इज स्टेट इमरजेंसी इन एनी स्टेट, तो आप ये भी कह सकते हो कि प्रेसिडेंट इशू ऑर्डिनेंसेस, इफ पार्लियामेंट इज नॉट इन सेशन देन ऑर्डिनेंसेस आर इशूड बाय प्रेसिडेंट. ऑर्डिनेंसेस होते क्या, ऑर्डर्स इशूड बाय द प्रेसिडेंट. तो भी आप आ जाओ एमरजेंसी पावर्स पे, एमरजेंसी पावर्स ऑफ प्रेसिडेंट, एमरजेंसी पावर्स, एमरजेंसी पावर्स ऑफ प्रेसिडेंट. तो प्रेसिडेंट इंजॉय थ्री काइंड्स ऑफ एमरजेंसी पावर्स, थ्री काइंड्स ऑफ एमरजेंसी पावर्स. प्रेसिडेंट इंजॉय थ्री काइंड्स ऑफ एमरजेंसी पावर्स. फर्स्ट आप बताओगे नेशनल एमरजेंसी, नेशनल एमरजेंसी. अब इसमें आप बताओगे इफ देयर इज, इफ कंट्री इज थ्रेटन्ड बाय, ऐसे बताओ इफ कंट्री इज थ्रेटन्ड बाय एनी आउटर पावर, एनी आउटर कंट्री, इफ कंट्री इज थ्रेटन्ड बाय अनदर कंट्री, इफ कंट्री इज थ्रेटन्ड बाय अनदर कंट्री फॉर अटैक, देन प्रेसिडेंट कैन डिक्लेयर नेशनल एमरजेंसी. आपको याद है लुई 16 के पीरियड में उसने सीक्रेट प्लानिंग की थी विद ऑस्ट्रिया एंड ऑस्ट्रिया एंड उसके साथ प्रशिया के साथ टू अटैक ऑन फ्रांस. तो नेशनल असेंबली वाज फॉर्मड इन दोज डेज. तो अगर कोई कंट्री हमारी कंट्री को थ्रेट करती है फॉर अटैक, तो अंडर सच सर्कमस्टांसेस प्रेसिडेंट कैन डिक्लेयर national emergency in the country. If our country is threatened by another country for attack, then president can declare national emergency in the country. Under such situation, under such situation, fundamental rights of the citizens are suspended. नेशनल इमरजेंसी के टाइम हमारे जो फंडामेंटल राइट्स होते हैं ना वो सस्पेंड हो जाते हैं. अंडर सच कंडीशन अगर नेशनल इमरजेंसी लगी है ना कंट्री में, तो फंडामेंटल राइट्स ऑफ द सिटीजंस आर सस्पेंडेड. ड्यूरिंग नेशनल इमरजेंसी फंडामेंटल राइट्स ऑफ द सिटीजंस आर सस्पेंडेड एंड प्रेसिडेंट इशू ऑर्डिनेंसेस एज पार्लियामेंट इज नॉट इन सेशन. पार्लियामेंट सेशन में नहीं होता तो प्रेजेंट इशू ऑर्डिनेंसेस एज पार्लियामेंट इज नॉट इन सेशन. तो प्रेजेंट इशू ऑर्डिनेंसेस, ऑर्डिनेंसेस को ब्रैकेट में लिखो, ऑर्डर्स इशूड बाय प्रेसिडेंट फॉर द गवर्नमेंट, ऑर्डर्स इशूड बाय प्रेसिडेंट फॉर द गवर्नमेंट. Listen again, national emergency if country is threatened by war, then president can declare national emergency in the country. And during the period of national emergency, fundamental rights of the citizens are suspended by the president. Hamare fundamental rights suspend ho jate hain. And parliament is not in session, so president issue ordinances to run the government. President issue ordinances to run the government. Ordinances, orders issued by president. So this is about national emergency. Ab aap aaoge state emergency. Second point, state emergency. State emergency. अब इसमें आप बताओगे इफ देयर इज वायलेंस इन एनी स्टेट, इफ देयर इज वायलेंस इन एनी स्टेट एंड स्टेट गवर्नमेंट फेल टू कंट्रोल द सिचुएशन, एंड स्टेट गवर्नमेंट उसे फेल हो जाए कंट्रोल करने में, इफ देयर इज वायलेंस इन एनी स्टेट एंड स्टेट गवर्नमेंट फेल टू
कंट्रोल द सिचुएशन, अगर स्टेट गवर्नमेंट उसे हैंडल करने में फेल हो जाए तो प्रेसिडेंट कैन डिक्लेयर स्टेट एमरजेंसी इन दैट स्टेट. अगर किसी स्टेट में वायलेंस हो जाए, कुछ भी हो जाए, कोई टेररिज्म आ जाए, कुछ आ जाए, तो ऐसी कंडीशन में स्टेट गवर्नमेंट फेल हो जाए, उसे उस अपनी स्टेट में पीस ना मेंटेन कर पाए और लॉ एंड ऑर्डर डिस्टर्ब होना शुरू हो जाए, तो ऐसी कंडीशन में प्रेसिडेंट कैन डिक्लेयर स्टेट एमरजेंसी इन दैट स्टेट. उस स्टेट में प्रेसिडेंट क्या डिक्लेयर कर सकते हैं? स्टेट एमरजेंसी. एंड ड्यूरिंग स्टेट एमरजेंसी स्टेट गवर्नमेंट जो होती है वो डिसॉल्व हो जाती है. ड्यूरिंग स्टेट एमरजेंसी स्टेट गवर्नमेंट डिसॉल्व एंड लॉ ऑन द सब्जेक्ट्स ऑफ स्टेट लिस्ट. तो स्टेट लिस्ट पे जो लॉ होते हैं ना, स्टेट लिस्ट एंड लॉ ऑन द सब्जेक्ट्स ऑफ स्टेट लिस्ट कितने होते हैं? स्टेट लिस्ट में लॉ 66 सब्जेक्ट्स. एंड लॉ ऑन द सब्जेक्ट्स ऑफ स्टेट लिस्ट, 66 सब्जेक्ट्स होते हैं स्टेट लिस्ट में, आर मेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट और पार्लियामेंट. आर मेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट या यूनियन गवर्नमेंट, कुछ भी. लिसन अगेन, स्टेट एमरजेंसी इफ देयर इज वायलेंस इन एनी स्टेट और द डिस्टर्बेंस ऑफ लॉ एंड ऑर्डर एंड स्टेट गवर्नमेंट फेल टू कंट्रोल द सिचुएशन, स्टेट गवर्नमेंट फेल हो जाए उसे कंट्रोल करने में, देन प्रेसिडेंट कैन डिक्लेयर स्टेट एमरजेंसी इन दैट स्टेट. उस स्टेट में प्रेसिडेंट क्या डिक्लेयर कर देते हैं? स्टेट एमरजेंसी. अब ड्यूरिंग स्टेट एमरजेंसी स्टेट गवर्नमेंट डिसॉल्व हो जाती है एंड लॉ ऑन द सब्जेक्ट्स ऑफ स्टेट लिस्ट, लॉ ऑन द सब्जेक्ट्स ऑफ स्टेट लिस्ट, 66 सब्जेक्ट्स होते हैं, लॉ ऑन द सब्जेक्ट्स ऑफ स्टेट लिस्ट आर मेड बाय यूनियन गवर्नमेंट, आर मेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट. तो तब स्टेट के स्टेट लिस्ट पे लॉ कौन बनाता है? ऐसी कंडीशन में स्टेट लिस्ट पे कौन लॉ बनाता है? सेंट्रल गवर्नमेंट. सेंट्रल गवर्नमेंट में लॉ ऑन द सब्जेक्ट्स ऑफ स्टेट लिस्ट. आपने लिस्ट सिस्टम के बारे में मैंने आपको बताया था जब आपने की थी पार्लियामेंट की पावर्स, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट, कॉन्करेंट लिस्ट, रेजिडरी पावर्स. तो तब मैंने आपको कहा था कि पार्लियामेंट मेक्स लॉ ऑन द सब्जेक्ट्स ऑफ यूनियन लिस्ट, कॉन्करेंट लिस्ट, स्टेट लिस्ट. मैंने इसलिए नहीं बोली थी, फिर आपको पूरा डिटेल में बताना पड़ना था कि इफ देयर इज स्टेट एमरजेंसी इन एनी स्टेट देन पार्लियामेंट कैन मेक लॉ ऑन दैट ऑन द स्टेट लिस्ट. तब पार्लियामेंट लॉ बनाते. फिर आपको ये बताना पड़ना था इफ देयर इज स्टेट एमरजेंसी इन एनी स्टेट, अगर किसी स्टेट में एमरजेंसी लगी हुई है तो उस कंडीशन में, क्योंकि वहां पे स्टेट गवर्नमेंट नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में वहां पे स्टेट लिस्ट पे लॉ कौन बनाएगा? पार्लियामेंट. इज इट क्लियर? स्टेट लिस्ट, सॉरी स्टेट एमरजेंसी. लास्ट इज फाइनेंशियल एमरजेंसी. फाइनेंशियल एमरजेंसी थर्ड. प्रेजेंट इंजॉय थ्री एमरजेंसी पावर्स, नेशनल एमरजेंसी, स्टेट एमरजेंसी, फाइनेंशियल एमरजेंसी. अब इसमें आप बताओगे इफ देयर इज फाइनेंशियल प्रॉब्लम इन द कंट्री, अगर कंट्री में फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो जाए, if there is financial problem in the country and then under such condition president can declare financial emergency in the country, agar kisi country mein financial problems aa jaye to president can declare financial emergency in the country. During financial emergency, salaries of government officials, including judges
and chief justice, including judges and chief justice, are during the period of financial emergency, salaries of government employees, including chief justice and other judges, are reduced. Salaries reduced ho jati hain. Salaries of government employees, including judges, chief justice, are reduced. ऐसी कंडीशन में लोग सैलरीज जो है वो रिड्यूस हो जाती हैं ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ फाइनेंशियल एमरजेंसी. फॉर एग्जांपल कोरोना पीरियड आया, तो कोरोना पीरियड में फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स आई, तो कहीं ना कहीं लोगों की सैलरीज जो थी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में भी लोगों की कहीं ना कहीं सैलरीज डाउन गई थी. ठीक है, तो आप इस वे से बताओगे. तो प्रेसिडेंट कैन डिक्लेयर फाइनेंशियल एमरजेंसी, नेशनल एमरजेंसी, स्टेट एमरजेंसी, एंड दीज आर द थ्री काइंड ऑफ एमरजेंसी पावर्स ऑफ प्रेसिडेंट. तो इस वे से अगर आपको पेपर में आते ही एमरजेंसी पावर्स है, देन यू विल हैव टू राइट ओनली एमरजेंसी पावर्स, नो नीड टू राइट अदर पावर्स. डिपेंड अपॉन द क्वेश्चन, आप क्वेश्चन देखना आपको पूछा गया है. अगर तो आपको प्रेजिडेंट की पावर्स हैं तो आप मिक्स करके लिखोगे, अगर आपको सिर्फ एमरजेंसी पावर्स हैं देन नो नीड टू राइट द अदर पावर्स. तो इस वे से आप इस क्वेश्चन को करोगे, वो द प्रेजिडेंट इज इलेक्टेड राइट हिज पावर्स. आफ्टर डूइंग दिस क्वेश्चन अवर टॉपिक Executive is now completed. We have done all the topics of organ executive, two types of executive, permanent and political. Then we have done Council of Ministers. Then we have done powers of Prime Minister, how Prime Minister is elected. Today we have done how President is elected, his powers and his emergency powers also. Which kind of emergency powers are enjoyed by President? We have done this question just now. And next organ is judiciary. अब जुडिशरी में मैं सिर्फ आउटलाइंस बताऊंगी कि आपने क्या क्या पढ़ना है. इन जुडिशरी यू विल रीड अबाउट फर्स्ट ऑफ ऑल तो सुप्रीम कोर्ट एट द टॉप. ठीक है, फिर आपने बताना है अदर कोर्ट्स. फॉर एग्जांपल स्टेट, आप कहोगे कि फर्स्ट ऑफ ऑल देयर इज सुप्रीम कोर्ट, देन आप कहोगे हाई कोर्ट्स ऑफ द स्टेट्स. तो कई बार क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट इज इन दिल्ली और एक ही है. ठीक है, हाई कोर्ट्स जो है कई बार क्या होता है, टू स्टेट्स have common high court. For example, Punjab and Haryana plus Union Territory of Chandigarh, तीनों की एक ही high court है, that is in Chandigarh. तो high court तीनों की same है, Punjab, Haryana and Union Territory of Chandigarh. Union territories क्या होती हैं, आपको ये भी बताना चाहिए. Areas which are directly under the control of central government, जिनकी अपनी government नहीं होती, क्योंकि हम state में रहते हैं, हमारी अपनी government है, हमारी स्टेट गवर्नमेंट है, बट जो लोग यूनियन टेरिटरीज में रहते हैं उन वो डायरेक्टली अंडर द कंट्रोल ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट होते हैं, उनके वहां पे कोई गवर्नमेंट नहीं होती, दे आर अंडर द कंट्रोल ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट. तो हाई कोर्ट्स के बारे में आपने पढ़ना है, हाउ द जजेस ऑफ हाई कोर्ट आर इलेक्टेड. तो इनकी पावर्स पढ़नी है, सुप्रीम कोर्ट एंड हाई कोर्ट की आपने दोनों की पावर्स पढ़नी है. देन अबाउट लोअर कोर्ट्स, फिर आपने पढ़ना है लोअर कोर्ट्स, सिविल एंड क्रिमिनल कोर्ट्स के बारे में आपने पढ़ना है. ठीक है, फिर आपने पढ़ना है हाउ कैन यू से इन अवर कंट्री जुडिशरी इज इंडिपेंडेंट. पहले तो आपको ये बताना है कि इन अवर कंट्री क्या, आप बताओ. पहले तो आपसे ऐसे पूछा जा सकता है, डू यू अग्री कि जुडिशरी इज इंडिपेंडेंट इन इंडिया. क्या आप एग्री करते हो इस बात से कि जुडिशरी इंडिपेंडेंट है, हाउ. फिर आपको उसे जस्टिफाई करना होगा कि आप कैसे कहोगे इन इंडिया जुडिशरी इज इंडिपेंडेंट. तो वो तो सबको ही पता है जुडिशरी इज इंडिपेंडेंट, तो उसको आप लोग जस्ट, हाँ मैंने कहा था क्लियर केसेस कैन गो टू प्रेसिडेंट. तो इसके लिए मैं आपको राजुआना का केस बताती हूँ. राजुआना को ना सुप्रीम कोर्ट की तरफ से हैंग टिल डेथ की पनिशमेंट मिली थी. ठीक है, राजुआना इज इन जेल. तो ये मैं पूरा नहीं आपको बताऊंगी क्योंकि इट्स नॉट, मैं नहीं चाहती ये सब डिस्कस करना. तो राजुआना को फांसी की सजा हुई थी, तो स्टेट गवर्नमेंट ने, तब के प्रेसिडेंट थे हमारे प्रतिभा पाटिल, तो प्रतिभा पाटिल से उन्होंने रिक्वेस्ट की कि ये फांसी नहीं होनी चाहिए, इसे रोक देना चाहिए. तो प्रतिभा पाटिल ने साइन कर दिए थे कि इस फांसी को डिले कर दिया, तो उसे लाइफ इम्प्रिजनमेंट में शायद कन्वर्ट कर दिया. तो डिपेंड्स अपॉन द विश ऑफ द प्रेसिडेंट. रेयर केसेस मैंने बोले कैन गो टू प्रेसिडेंट, क्योंकि पंजाब में वायलेंस हो रही थी कि राजुआना को फांसी होगी तो पंजाब में वायलेंस हो जाएगी. तो इस वजह से तो स्टेट गवर्नमेंट ने
जैसे ये प्रोसेस है, करियर के असिस्टेंट गो टू प्रेसिडेंट, तो प्राइम प्रेसिडेंट उस टाइम मिसेस प्रतिभा पाटिल थी, तो उन्होंने इसको फांसी की सजा को रोक दिया था, दो दिस पनिशमेंट वाज गिवन बाय सुप्रीम कोर्ट। तो प्रेसिडेंट हैज पावर, रियर केसेस कैन गो टू प्रेसिडेंट, ठीक है। रियर मैंने बोला, ये नहीं कि हर केस प्रेसिडेंट, ऑन द अदर हैंड आई एम सेइंग इन अवर कंट्री जुडिशरी इज टोटली इंडिपेंडेंट, ये किसी के कंट्रोल में नहीं है, जुडिशरी के जजेस अपना डिसीजन इंडिपेंडेंट वे से दे सकते हैं, नॉट एनी आउटर प्रेशर ऑन द जजेस ऑफ जुडिशरी, बट रियर केसेस कैन गो टू, मैंने अभी बताया, रियर केसेस कैन गो टू प्रेसिडेंट।